तो हेलो दोस्तों। तो आज हम बात करने जा रहे हैं कीबोर्ड के बारे में, मतलब लैपटॉप के कीबोर्ड के बारे में नहीं, जेन्युइन मोबाइल के कीबोर्ड के बारे में। देखकर आपकी आंखें चुंधिया जाएंगी। मतलब कुछ भी। आज भाई आपके लिए लेकर आया बहुत ही अमेजिंग और फंटास्टिक कीबोर्ड। बहुत ही अमेजिंग कीबोर्ड है और मतलब ऐप है, कीबोर्ड का ऐप है और आप उसे एज ए कीबोर्ड यूज़ कर सकते हो। लिंक आपको वही वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर उस कीबोर्ड को आसानी के साथ इंस्टॉल कर सकते हो। तो वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी चकबोदी के और चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और देखते हैं कि कैसा कीबोर्ड है। क्या कीबोर्ड, मतलब जैसा भी वो कीबोर्ड है बहुत ही अमेजिंग है मेरी नज़र में। तो बहुत ही अमेजिंग कीबोर्ड, लाइट में उसमें इस तरह चलती है, आय हाय मज़े। तो ठीक है, लिंक वही आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर वेयर भी कर दो। ठीक है, तो चलते हैं बिना किसी चकबोदी के, वीडियो शुरू करते हैं और मोबाइल की स्क्रीन पे। तो हम सिंपली दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर आ गए और आने के बाद हम ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं। चलिए हम फटाफट ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो सिंपली हमने ऐप इंस्टॉल कर लिया। ऐप इंस्टॉल करने के बाद हम इसे जस्ट ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद देखते हैं कि हमारे सामने किस तरह का इंटरफेस शो करवाएगा। तो अभी हम अपना कीबोर्ड चेक कर लेते हैं, हमारे पास कौन सा कीबोर्ड है, किस तरह चल रहा है, किस तरह वर्क कर रहा है। मैं जस्ट इस लोकल सी फाइल को चूज़ कर लेता हूँ। इसमें मैं यहाँ पर ये देखें मेरा कीबोर्ड जो इस तरह का इंटरफेस है मेरे जेन्युइन कीबोर्ड का। तो मैं अब इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद देखते हैं हमें कुछ परमिशन है वो अलाउ करनी पड़ेंगी। अनेबल किया हमने। अनेबल करने के बाद इसने हमें डायरेक्ट इसकी सेटिंग में लैंग्वेज इनपुट सेटिंग में इसने हमें डाल दिया। हम इसे यहाँ से पुट करेंगे और उसके बाद हम सिंपली इसे बैक कर देंगे, सेलेक्ट कर देंगे। नहीं, सेलेक्ट लेट कीबोर्ड, ठीक है। तो उसके बाद हमने ये वाला फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ किया। फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ करने के बाद हम दोबारा से अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट में, सॉरी मैसेज लिस्ट में, ये देखिए आपके सामने कितना अमेजिंग हैवी फंटास्टिक कीबोर्ड आ गया। क्या इसमें लहरें चल रही हैं, मज़े आ रहे हैं पूरे। तो आप यहाँ पर इस पर क्लिक करोगे, आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ये वाले फीचर्स देखने को मिलेंगे। मतलब आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर रहे हो तो आप इनसे बहुत ही लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हो। मतलब इस कीबोर्ड में जेन्युइन अपने सारे फीचर्स ये वाले हैं। तो बहुत ही अमेजिंग कीबोर्ड है। तो आपको लिंक इसका वही वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसमें आपको मतलब आप बहुत ही आसानी के साथ इसमें आसानी के साथ क्या इसमें आपको इतने हैवी इंटरफेस आपको देखने के लिए मिल रहा है। आप यहाँ से सेलेक्ट ऑल करके कॉपी पेस्ट कर सकते हो बहुत ही आसानी के साथ। और सेटिंग्स हैं, इसकी सेटिंग में आप इसकी थीम चेंज कर सकते हो, लैंग्वेज है, फिर इसकी सेटिंग साउंड। मतलब यार जो इसका साउंड है ना, एक मिनट में, पता नहीं आपको तो फील नहीं हो रहा होगा लेकिन इसका जो वाइब्रेट का साउंड है ना उसके मज़े भाई। वाइब्रेशन का साउंड अमेजिंग, ग्रेट, वंडरफुल। ये देखें कितना स्मूथ, हल्की सी, बिल्कुल हल्की सी वाइब्रेट कर रहा है, बिल्कुल हल्की सी। मज़े आ रहे हैं इसमें। बहुत ही हैवी कीबोर्ड है। तो आप सिंपली से प्ले स्टोर से जाकर भी इंस्टॉल कर सकते हो। अगर डिस्क्रिप्शन में जाने से आपको डर लगता है तो आप प्ले स्टोर से जाकर भी इसे इंस्टॉल कर सकते हो अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हो। लेकिन डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप उस पर क्लिक करके सिंपली इसे इंस्टॉल कर सकते हो। भाई आसान काम बताते हैं हम आपको, मुश्किल काम नहीं बताते। आप इसे सिंपली वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो मेरे भाई बहनों, जो भी हो तो आप इसे वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो। अमेजिंग कीबोर्ड है, वही वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो आप वहाँ से इसे जाकर इंस्टॉल कर लो। मज़े आने वाले हैं इस कीबोर्ड को इस्तेमाल करके। आप इसको इस्तेमाल करोगे तो आपके साथ वाला दोस्त कहेगा भाई मुझे भी ये करके दो। तो आप नखरे वखरे कर लेना, उसके बाद उसे फिर वो कीबोर्ड कर देना, क्योंकि भाई वो भी इंसान ही है। ठीक है, तो लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। आप वहाँ जाकर इस ऐप को इंस्टॉल करें, कीबोर्ड को इंस्टॉल करें, इसके मज़े ले लुत्फ़ अंदोज़ हों। आई होप कि ये वाली वीडियो आप
आई होप कि ये वाली वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी और मज़ा भी आया होगा कीबोर्ड को देखकर, और आपने इस कीबोर्ड को इंस्टॉल भी कर लिया होगा। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। मैंने इंस्टॉल भी की थी कि इस तरह से हमने इंस्टॉल करना है, लेकिन मैंने उसका लिंक उठा के सीधा डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से जाकर उसे इंस्टॉल कर सकते हो। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, और अगर गपशप मारनी है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, और चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, मतलब सब कुछ कर दो यार, ठीक है। ओके, तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त, ढेर सारी इजाज़त। तो मतलब कल मिलेंगे, तो थोड़ी इजाज़त दे दें, कल दोबारा मिलेंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ ऐसी टेक्नोलॉजी। तो बाय।